lizard 76 million, horses 60 million, kangaroos 46 million, camel 14 million, penguins 12 million, alpacas 3 million। नेक्स्ट जो है वो हम बताते हैं आपको। एक जो है बोटल नॉइस डॉल्फिन जो है 6 लाख और एलिफेंट जो है 5 लाख, चिंपैंजी जो है 2 लाख 15,000, गोरिल्ला जो है 1 लाख 52,000, हिप्पो जो है 1 लाख 31,000, औरंगोटन जो है 1 लाख 20,000, गिराफा जो है 1 लाख 18,000, किलर व्हेल जो है 50,000 और प्लेटाइपस जो है 35,000, पोलर बियर जो है 30,000 और राइनोस जो है 29,500, कोयलाइस जो है 25,000, लाइन्स जो है 20,000 और चीता जो है 7,000, टाइगर जो है 3,890 और गेंड पांडा जो है 2,060। आगे आगे हम आपको बताते हैं कि जो गेंड पांडा था जो कि 2006 जो है रेड वॉल जो है